जब भगवान सर्वशक्तिमान हैं और पल भर में कहीं भी आ जा सकते हैं, तो उन्हें पशुओं की सवारी की आवश्यकता क्यों पड़ी? दरअसल इसके पीछे गहरा आध्यात्मिक और प्रतीकात्मक संदेश छिपा है। हर भगवान के साथ जुड़े पशुओं को उनके विशेष गुणों के आधार पर जोड़ा गया है। जैसे माँ दुर्गा के शेर को उनके साहस और शक्ति से, और विष्णु के गरुड़ को गति और आकाशीय उन्नति से। पर इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके पीछे प्रकृति को बचाने का प्रयास छिपा था। प्राचीन मनीषियों ने समझा कि अगर पशुओं को भगवान से नहीं जोड़ा जाता तो उनके प्रति क्रूरता बढ़ सकती थी। जब हर पशु किसी देवता का वाहन बना तो वे पवित्र हो गए और उनकी सुरक्षा समाज की जिम्मेदारी बन गई। भगवानों से पशुओं को जोड़ने के बाद भारतीय मनीषी निश्चिंत हो गए कि उनकी सुरक्षा होती रहेगी। क्या आपने कभी किसी जीव को इसलिए नहीं मारा कि वह किसी देवता का वाहन है? कमेंट में अपने एक्सपीरियंस जरूर बताएं।